Hello Friends, Welcome to my channel Literary Love वीडियो शुरू करने से पहले चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे William Butler Yeats की एक पोयम के बारे में जिसका नाम है The Lake Isle of Innisfree ये एक बहुत ही famous पोयम है इसे 1888 में लिखा गया था और ये 12 lines की है जो की 3 quatrains यानि की 4 line stanza में बांटी गई है हर quatrains की rhyming scheme है A-B-A-B और साथ ही इसमें Iambic Pentameter का भी इस्तिमाल हुआ है ये एक musical पोयम है यानि की एक lyric है और साथ ही ये एक pastoral poetry भी है इस पोयम में poet अपने city life को छोड़ कर Ireland के एक island को जाना चाता है जिसका नाम है Innisfree वहाँ poet एक जोपड़ी में रहना चाता है और अपने आस-पास रकृती यानि nature को महसूस करना चाता है उसकी खूबसूरती को महसूस करना चाता है मगर वो अभी शहर में रहता है और वो बहुत परिशान हो रहा है क्योंकि उसका दिल उसे सब को छोड़ कर Innisfree जाने को कह रहा है Friends William Butler Yeats एक Irish poet थे और उनका जन्म हुआ था 13 June 1865 में और उनकी death भी थी 28 January 1939 में वो 20th century literature की एक बहुत ही important poet थे और साथ ही उन्हें 1923 में Nobel Prize for Literature भी मिला था उनकी famous poems में The Second Coming, Sailing to Byzantium, Easter 1916 ये सभी शामिल हैं तो चलिए Friends आप poem पर आते हैं और इसे line by line read कर समझने की कोशिश करते हैं I will arise and go now and go to Innisfree यहां poet अपनी एक intention अपनी एक idea को हमें बताता है कि वो अभी उठना चाहता है और एक छोटे से island को जाना चाहता है जिसका नाम है Innisfree and a small cabin built there of clay and vattles made और वहां उस island पर एक cabin है यानि एक छोटी सी जोपडी है जो की clay यानि मिट्टी और vattles यानि लकडियों के गठर से पतली लकडियों के गठर से बनी भी है 9 bean rows will I have there और वहां पर मैं beans के पौधे लगाऊंगा जिसके 9 rows होंगे यानि 9 lineों में वो पौधे लगे होंगे A high for the honeybee और साथ ही वहां एक मधुमक्खी का छत्ता भी होगा जिसमें मधुमक्खियां रहेंगी And live alone in the bee loud glade और मैं अकेला ही उन मधुमक्खियों की आवाज के बीच वहां रहूंगा यानि की poet inisfree में एक जोपडी में रहना चाहता है बीन सुगाना चाहता है और मधुमक्खियां पालना चाहता है अपनी जिन्दगी वो प्रकृती के नेचर के करीब गुजारना चाहता है And I shall have some peace there और वहां मुझे थोड़ी शान्ती मिलेगी मैं इस शहर के शोर से दूर हो जाऊंगा वहां पे थोड़ा शान्त फील करूंगा For peace comes dropping slow और ये शान्ती अचानक से एक बार में नहीं आएगी मेरे पास बलकि धीरे धीरे से मेरे आस पास में फैल जाएगी Dropping from the wales of the morning to where the cricket sings और ये शान्ती तब नजर आएगी जब सुबह की धुन्द धीरे धीरे धर्ती पर चाएगी और वहाँ जहाँ पर जिंगुर गाते हैं वहाँ पर भी ये शान्ती होगी यानि ये शान्ती इस प्रकृती में ही है बस इसे हम तक पहुँचने में थोड़ा वक्त लगेगा और साथ ही ये कभी भी आ सकती है इसे हम जिंगुर की आवाज में भी ढूंड सकते हैं और सुबह की धूंद में भी There midnights all are glimmer यानी रात के समय इस द्वीब पर इस आइलेंड पर तारे चमकेंगे Glimmer करेंगे, शाइन करेंगे And noon a purple glow और दो पहर को वहाँ एक बैगनी रंग की चमक होगी जिसे वो poet देखना चाहता है And evening full of the linnet's wings Prince Linnet एक तरह के bird हैं तो poet का कहना है कि शाम के वक्त वो उन linnet पक्चियों को उड़ते वे देखेगा इस तरह वो अपनी सुबह, दोपहर, शाम और रात को वहाँ उस द्वीब पर बिताएगा I will arise and go now यानि मैं अब उठूंगा और जाओंगा वही इनिस्फरी को For always night and day क्योंकि हर रात और दिन को I hear lake water lapping with low sounds by the shore मैं उस जील के पानी की आवाज को imagine करता हूँ जो उस island के शोर पर उसके टट पर टकराने से होती है यानि की poet को इनिस्फरी के जील की बहतेवे पानी की आवाज यादा रही है किस तरह वो पानी उसके शोर से टकराती थी और हलकी हलकी आवाजे करती थी जब तक मैं इन सरकों पर खड़ा रहूंगा या उन ग्रे रंग की पेव्मेंट्स पर खड़ा रहूंगा तब तक I hear it in the deep heart score मैं उस जील की आवाज को अपने दिल के गहरे हिस्से में सुनता रहूंगा यानी भले ही मैं अपने बड़े शहरों में हूँ वहाँ अपनी जिन्दगी जी रहा हूँ पर मैं कभी भी खुश नहीं हो पाऊंगा क्योंकि मेरा दिल मुझे बार-बार इनिस्फ्री जाने को कहता है वहाँ की प्राकृतिक सुन्दर्ता के बीच रहने को कहता है यहाँ पर फ्रेंड्स यह पोयम खत्म होती है यह पोयम नेचर के प्रती पोयट के लव को बताती है कि किस तरह वो नेचर में जाना चाता है पक्षियों को उड़ते वे देखना चाता है मदुमक्खियों की आवाज सुनना चाता है मगर वो शहर में है जहां उसे roads पर grey pavements पर चलते रहना पड़ता है जबकि उसका दिल Innisfree के उस island पर खोया हुआ है तो ये थी friends W.B. Yeats की poem The Lake Isle of Innisfree